हेलो, एम आई ऑडिबल? हाय, ओके ओके। सो हैज एवरीवन रिटेन देयर अटेंडेंस? आई गेस दे आर स्टिल। सो विल वेट फॉर फ्यू मिनट्स, आई मीन बिफोर स्टार्टिंग। Let everyone write their attendance and we'll start. So I guess everyone has written their attendance. So now we are going to learn how to write hiragana characters. Okay, in today's lecture we'll learn how to write hiragana characters. So aaj hum ek script ke bare mein start karenge padhna, but uske pehle ये लो लास्ट दो लेक्चर्स हुए थे उसका रिवीजन लेते। ओके, सो ओके, टेल मी देयर आर हाउ मेनी स्क्रिप्ट्स एंड नेम देम। देयर आर हाउ मेनी स्क्रिप्ट्स? ओके, सो थ्री स्क्रिप्ट्स, राइट? एंड व्हाट आर देयर नेम्स? You can unmute yourselves if you want, but type yes and then unmute. Hiragana, katakana and kanji. Correct. Okay, then 45 ko kaise bologe aap? 45 in Japanese, 45 ko aap kaise bologe? You can unmute yourself if you want. If it's easier for you, then you can unmute yourself or you can write in the chat box. Yes, yeah, Deepika, you can unmute yourself. Sir? Haha, you're audible. Your Jew go. Yon Jew go. Correct. Now unmute yourself again. Or 77 को कैसे बोलोगे वो बताओ। 77, anyone? Write it in the chat box if you don't want to unmute yourself. Yes, Aditi, you can unmute yourself. 77. Yeah, you're audible, I guess. Nana Jo Shichi. Hi, correct. Nana Jo Shichi is right. Okay, then hum log seasons karte. To kaun se seasons hai wo yaad hai kisko? Okay, there are how many seasons in Japan? Yeah. Yes, Aditi, write it in the chat box. Four, correct. And what are they? Four seasons, correct. Haru, right? Haru is spring. Then Aki, which is autumn. Then Natsu, which is summer. Then Fuyu, which is winter. Correct. So Haru, Aki, Natsu, Fuyu. Yeah. Then days of the week. Saturday ko kya bolte hai? Saturday. 1 minute. Saturday ko kya bolte hai? Do yo bhi. Correct. Then Thursday ko? मुकुयोबी। ट्यूसडे को? ट्यूसडे को खायोबी। करेक्ट, कायोबी। एक्चुअली खानी का, बट या कायोबी। ओके, सो फिर डेज ऑफ द वीक क्या है? गेत्सुयोबी, खायोबी, फिर सुयोबी, मुकुयोबी, किनयोबी, दोयोबी और फिर निचियोबी।
फिर मंथ्स तो बहुत सिंपल था, करेक्ट. मंथ्स दिसंबर को क्या बोलते हैं? दिसंबर. यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ नाउ एनीवन. जूनी गात्सु, करेक्ट. देन व्हाट अबाउट अप्रैल? अप्रैल. Shigatsu, correct. Then September. September. Not Q, it's Ku, correct. Kugatsu. Okay, so एक बार वापस मंच में बताता हूँ आपको. Ichigatsu, Nigatsu, Sangatsu, Shigatsu, Gogatsu, Rukugatsu, Shichigatsu, Hachigatsu, Kugatsu, Jugatsu, जू इचिगात्सु, जू निगात्सु. ओके, देन कलर्स. ब्लू को क्या बोलते हैं? व्हाट इज द स्काई कलर? आओ, करेक्ट. देन ब्राउन. डज एनीवन रिमेम्बर ब्राउन? चायरो, करेक्ट. देन व्हाट अबाउट येलो? येलो. कीरो, करेक्ट. इट्स डबल आई, हाँ, याद रखो. देन रेड. रेड अकाई, करेक्ट. व्हाइट शीरो. एंड व्हाट अबाउट ब्लैक? शीरो. देन कुरु, करेक्ट. ब्लैक इज कुरु, व्हाइट इज शीरो. ओके, सो आई गेस सबको याद है. So I'll share the screen now. Please tell me if it's visible. Okay, 1 minute. Okay, is my screen visible? Is my screen visible? Hi. Okay. अभी स्क्रीन को गामेन बोलते हैं, और मैं नेक्स्ट टाइम से गामेन ओ मी ए मास का बोलूंगा, तो आप मी ए मास डालो. ओके, मी ए मास. 1 मिनट. मी ए मास. मी ए मास मतलब आई एम एबल टू सी, ऐसा होता है. ओके, गामेन ओ मी ए मास का मी ए मास. कोएगा किकोए मास का मतलब आवाज आ रहा है क्या? कोएगा किकोए मास का. हाय. ओके, yeah. So today we'll learn, 1 minute. Yeah, so today we are going to learn about hiragana. Okay, so this is the hiragana chart. Yeah, so you can see here, ye aaj hum log mostly first line padhenge, which is a e u a o. ओके, तो हिरागाना सॉरी जापानीज में क्या रहता है, उनके इधर कॉन्सोनेंट्स नहीं रहते हैं, जैसे कि हम लोग के इधर के एस ऐसे कॉन्सोनेंट्स रहते हैं, करेक्ट. पर उनके इधर वैसे नहीं रहता, उनके कैरेक्टर्स कॉन्सोनेंट प्लस वावल रहते हैं. जिसकी यू कैन सी अ दिस ए का, तो का का क्या है? दिस के इज कॉन्सोनेंट, ए इज वावल, करेक्ट. कॉन्सोनेंट प्लस वावल. ओके, सो उनका वैसा रहता है, का की कू के को. देखो ये सब कॉन्सोनेंट प्लस वावल्स है, सिर्फ कॉन्सोनेंट्स नहीं है. ओके, सो ये पांच रहते हैं, इनको वावल्स बोलते हैं. ओके, आ ई ऊ ए ओ. वैसे ही आप बाकी के लेटर्स देखोगे तो दे आर ऑल्सो कॉन्सोनेंट प्लस वावल, एक्सेप्ट न. ओके, ये ही सिर्फ अकेला कॉन्सोनेंट है, बाकी सब कॉन्सोनेंट प्लस वावल या वावल है. Okay, so this is the basic, sorry, this is the 46 Japanese hiragana letters. These are the 46 Japanese hiragana letters. Okay, so if anyone want to take SS, then they can take the screenshots. Okay, so 1 minute, yeah. So today we'll only learn 5 and these 5 vowels and one consonant, which is m. Okay, so the 5 vowels are
A E U A O. A E U A O. ओके, उसका प्रोनाउंसिएशन मैंने नीचे दिया, देखो. और लिखते समय भी आप प्रोनाउंसिएशन ऐसे ही लिखोगे. ओके, मतलब अगर आ रहेगा तो आ का ऐसा, ई का ऐसा, उ का ये, फिर ए का ये, ओ का ये. ओके, सो दीज आर द फाइव वोवेल्स विच आर आ ई उ ए ओ. इससे ही बाकी के कैरेक्टर्स बनते हैं उनके. ओके, सो नाउ हाउ यू हैव टू राइट. सो इन द जैपनीज कैरेक्टर्स हैव अ स्पेसिफिक स्ट्रोक ऑर्डर एंड स्ट्रोक्स. ओके, सो यू कैन सी ये ई है एक्चुअली. तो ई का आप देखोगे यहाँ नंबर है 1 और 2, करेक्ट. तो आपको पहले, तो आप पहले ये 1 है वो स्ट्रोक करोगे, और फिर दूसरा है तो वो दूसरा स्ट्रोक करोगे. ओके, सो यू हैव टू फॉलो द स्ट्रोक ऑर्डर एंड ऑल्सो द स्ट्रोक. सो ये देखो यहाँ उनमें 3 स्ट्रोक्स रहते हैं. 1 is stop, 2nd is release, 3rd is brush. ओके, स्टॉप, ब्रश एंड रिलीज. तो कहाँ भी अगर ब्रश दिया रहेगा, सॉरी, स्टॉप, ब्रश अप एंड रिलीज, नॉट ब्रश, स्टॉप, ब्रश अप एंड रिलीज. सो जहाँ भी बी रहेगा तो उसका मतलब है ब्रश अप. तो ब्रश अप का मीनिंग क्या है कि, 1 मिनट, ब्रश अप इज आपको वो समझो कहाँ ब्रश अप दिया रहेगा. तो नाउ यू हैव टू ब्रश अप, यू हैव टू जस्ट ब्रश अप एंड थोड़ा सा ऊपर करके छोड़ देना. ओके, ब्रश अप, ब्रश अप. ओके, थोड़ा सा ऊपर करके छोड़ देना. फिर दूसरा है स्टॉप. ओके, नेक्स्ट इज स्टॉप. स्टॉप मतलब आपको पेन वहां ही रुका देना है. ओके, सो ब्रश अप हो गया, ये हो गया स्टॉप. स्टॉप मतलब आपको पेन वहां रुकाना है, कुछ करना नहीं, रुकाना है और ऊपर लेना है बस. फिर रिलीज, तो ये रिलीज का ये है कि आपको पेन को, मतलब समझो अभी रिलीज है, सो आई हैव टू जस्ट लीव द पेन, से जाने देना है. ओके, सो एक्चुअली कंप्यूटर में इधर वो टैपर्ड एंडिंग नहीं आएगा, सॉरी, 1 मिनट, या कंप्यूटर में वो दिखेगा नहीं, बट यू हैव टू रिलीज. ओके, तो फिर एक ऐसा टैपर्ड एंडिंग आएगा. तो ये इधर ऐसा शार्प रहना चाहिए, ऐसा ही शार्प रहना चाहिए. रिलीज, ओके, सो दैट इज रिलीज. यू हैव टू जस्ट लेट गो ऑफ योर पेन. तो दिस इज हाउ यू हैव टू राइट द लेटर्स. सो वी स्टार्ट विद द फर्स्ट लेटर. फर्स्ट लेटर इज आ. सो आ हैज 3 स्ट्रोक्स. द फर्स्ट वन इज स्टॉप. ओके, सो यू कैन सी यहाँ 1 लिखा है, यहाँ स्टॉप लिखा है. सो द फर्स्ट वन इज स्टॉप. द सेकेंड वन इज ऑल्सो स्टॉप. एंड द थर्ड वन इज रिलीज. ओके, स्टॉप, स्टॉप, रिलीज. सो विल मेक दिस लेटर नाउ. ओके, सो द फर्स्ट वन इज स्टॉप. Then second release, sorry, second is also stop. Then third release. Okay, so you have to release your pen at that time. Okay, so the first one is stop, second one is also stop, and third one is release. Okay, so now we'll find the general mistakes jo log karte, okay. So, ये देखो, ये फर्स्ट स्ट्रोक है ना, वो जरा सा स्लैंटेड रहता है. ओके, सो इवन इफ यू राइट, 1 मिनट, इवन इफ यू ये ऐसा सीधा करोगे तभी भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, बट मेक इट अ लिटिल स्लैंटिंग. ओके, सो ये रहता है ए, दिस इज 1 टिप. ओके, 1 मिनट, वेट अ सेकंड. या सो द सेकंड मिस्टेक इज, ये सेकंड स्ट्रोक है ना,
Oh, where is my cursor? Yeah. The second stroke is a little bit curved, you can see. It's curved. First stroke is like this, second stroke is like this, and third stroke is like this. So the second stroke is a little bit curved. So you don't need to write like this. ये ऐसा लिखोगे तो गलत है. अगर आपने ऐसा लिखा तो फिर ये गलत है. So second stroke curve होना चाहिए. और वैसे ही ये दिख रहा है आपको, 1 मिनट. यहाँ ना अच्छा खासा जगह होना चाहिए. इसके बीच में अच्छा खासा जगह होना चाहिए. सो आप कैरेक्टर, सॉरी, हाँ या कैरेक्टर, 1 मिनट. वेट अ सेकंड. या सो यू डोंट हैव टू मेक योर कैरेक्टर लाइक दिस. यू शुड नॉट मेक योर कैरेक्टर लाइक दिस. ये हो गया कर्व, तो हो गया ये, पर कुछ ऐसे बना दिया. ओके, सो यहाँ कुछ स्पेस ही नहीं है, कैन सी. यहाँ कुछ स्पेस ही नहीं है, यहाँ एडिक्वेट स्पेस होना चाहिए लाइक दिस. ओके, सो मेक इट लाइक दिस. एंड इफ यू आर राइटिंग इट इन योर नोटबुक, तो फिर उसके एक बड़ा कैरेक्टर बनाओ और उसके साथ उधर स्ट्रोक ऑर्डर और स्ट्रोक लिखो, और उसके साथ एक ऐसा छोटा सा कैरेक्टर बना जिसमें कुछ आप लिखो मत, जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस, लाइक दिस. सो इफ यू आर राइटिंग इट इन योर नोटबुक, देन राइट लाइक दिस. 1, स्टॉप. 2, स्टॉप. 3, रिलीज. और यू कैन एड एरोज इफ यू वॉन्ट, लाइक यहाँ से ऐसा जाना. ओके, अगर आप नोटबुक में लिख रहे हो. सो आई विल वंस अगेन शो यू कि कैसा लिखना है. ओके, सो दिस इज स्टॉप, देन कर्व लिटिल, सेकेंड स्ट्रोक स्टॉप, फिर यहाँ से चालू करना है नीचे, फिर ऊपर, और फिर रिलीज. So this is A. Kaki mashtaka? Or wakari mashtaka? Wakari mashta. Okay. What about the others? Aur ye likho, ha? Okay. So this is A. If there are any doubts, then please tell so now. Or if you want me to write again, then I'll write it again. Okay. So we'll move on to the next letter, which is E. E. So ye bahut simple hai. Sirf do hi stroke hai. Okay. The first one is brush up and the second one is stop. Okay. Brush up and stop. Okay. So, 1 minute. We'll just zoom करता हूँ, फिर आपको अच्छे से दिखे. गामेन गाम ये मस्का. Okay, is the screen visible? Hi. Yeah. So the first stroke here is brush up, and the second is stop. Okay. So brush up and stop. We'll do that. It's a very simple stroke. Sorry, the simple character. So, ये हो गया brush up. और ये हो गया stop. Okay? Brush up and stop. I'll write it again. और don't make the brush up obvious. हा? मतलब ऐसे मत करो. ये गलत है, इतना ऊपर नहीं लेना, सिर्फ थोड़ा सा ऊपर लेना. इट्स लाइक अ फ्लिक ऑफ योर पेन. सॉरी,
just a flick of your pen. So I'll write it again. Write again, sorry. Yeah. So ये हो गया ब्रश अप, ये ज्यादा खास हो गया. Brush up and then stop. Okay, so this is your E. So अभी E का क्या है कि आप देखो थोड़ा सा parallel है, correct? So ये parallel ही होना चाहिए. Actually this is not that parallel. But yeah, it's now a little parallel. Yeah. So ये हो गया E. So ये दोनों parallel होने चाहिए. और आप देखोगे कि ये कर्व ऐसे इनवर्ड्स हो रहा है, करेक्ट? ऐसा तो वैसे ही होना चाहिए. सो यू शुड नॉट राइट योर ई लाइक दिस, ऐसे दो लाइंस मतलब. ओके, ये गलत है. ओके, और ये फिर मैंने और एक ब्रश का बोला था, ब्रश अप का. वो ब्रश अप आप ज्यादा ऑब्वियस मत करो, जैसे कि ये ज्यादा हो गया, करेक्ट? दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. ओके, और दिस इज दिस कैरेक्टर इज अ लिटिल ट्रीटेड. ओके, यू कैन सी ये ऐसा है. ओके, सो डोंट यू मेक योर ई ऐसा बनाओगे तो भी गलत है. ओके, दिस इज स्ट्रेट, इसलिए ये रॉन्ग होगा. ओके, और इसका ये एक और एक है कि ये फर्स्ट स्ट्रोक है ना, आप देखोगे फर्स्ट स्ट्रोक इज अ लिटिल एक्चुअली अ लॉट लॉन्गर देन द सेकेंड स्ट्रोक. ओके, सो वैसा होना चाहिए. और अगर आप सेकेंड स्ट्रोक मतलब छोटा बनाना है, पर बहुत ही कुछ छोटा मत बनाओ सेकेंड स्ट्रोक. जैसे कि आप अभी ये बना रहे हो और आपने सेकेंड स्ट्रोक सिर्फ इतना ही बना दिया तो गलत है. ओके, सो इट शुड गो अ लिटिल मोर. ओके, सो आई विल मेक इट वंस मोर. इची स्टॉप. Okay, this is not treated. Yeah. Itchy, stop. Knee, sorry, itchy, brush up. Knee, stop. Okay. So this is E. Wakarimashita ka? Wakarimashita. Okay. So this is E. So the next letter is U. So you can see U is very simple actually. Kuch zyada difficult nahi hai. Okay. So the first stroke, which is the chota wala stroke, wo upar hai aur wo hai stop. Aur second stroke aisa hai, question mark jaisa. Okay. So second stroke is release. So it is stop and release. Okay, so we'll make it now. Okay, so ye e erase kar deta hu. U. So this is stop and then question mark release. Okay, stop. Okay, zyada tedha. Yeah, 1 minute. Stop and release. Okay, it's quite simple. पर अभी इसमें लोग क्या मिस्टेक करते हैं, जैसे कि मैं अभी किया था. कभी कभी ये ऐसा ऊ का वो ऊपर का लाइन है बहुत स्ट्रेट बना देते हैं. ओके, सो दैट इज रॉन्ग. ओके, एंड यू कैन सी 1 मिनट योर ये है ना, ये ऐसा सीधा कैरेक्टर है. अनलाइक ई विच इज स्लैंटेड, ओ सीधा है. ओके, सो यू शुड टेक केयर ऑफ दैट. मतलब कभी कभी कोई कोई लोग ओ ऐसा बना देते हैं. यू कैन सी ये ऐसा टेढ़ा है, करेक्ट? वैसा नहीं करना है. और फिर वो ऊपर का छोटा सा स्ट्रोक है ना, दिस वन, वो भी ऊ के सेंटर में होना चाहिए. सो दैट स्ट्रोक शुड बी इन सेंटर. जैसे कि अभी आप ऊ बना रहे हो, ये हो गया ऐसे, और कभी कभी इधर ऐसे ऊ बना दिया.
तो ये गलत है क्योंकि ऊपर का वो स्ट्रोक है दैट इज नॉट इन इट्स राइट पोजिशन. एंड वन मोर थिंग अबाउट इट इज इधर देखो अच्छा खासा गैप है करेक्ट. या सो ये गैप भी अच्छा खासा रहना चाहिए. और एक बात था 1 मिनट. या आई वुड शो द इनकरेक्ट वे. ऐसा मत बनाओ इधर कुछ गैप भी नहीं है. सो दिस इज रॉन्ग. सो एक बार मैं और एक बताता हूँ कैसे बनाना है. इच्छी स्टॉप नी रिलीज लाइक अ क्वेश्चन बुक. या वकरी मस्तका दिस इज ऊ. वकरी मस्ता ओके. So the next character is A. A. So A थोड़ा सा अलग है. A में भी U में जैसा वो small ऊपर का character था वो ही है. And the second stroke ऐसा है Z जैसा but it's not Z okay. And the second stroke is stop. Okay, so इधर दोनों strokes stop है. First is also stop. Second is also stop. 1 मिनट. एक बार मैं आपको ये अच्छे से बड़ा दिखाता हूँ. इट्स विजिबल राइट. या दिस इज ए. सो नाउ वी विल राइट इट और एक्चुअली मेक इट. या सो ये हो गया फर्स्ट स्ट्रोक विच इज स्टॉप. देन ऊपर जाओ सेकेंड स्ट्रोक. नीचे जाओ ऊपर जाओ वापस और नीचे जाके स्टॉप. इची स्टॉप नी स्टॉप. ओके सो ये मेरा एक मिस्टेक हो गया है. मिनट so this is A. okay so one minute I'll make it more good. ये गया नीचे फिर ऊपर जाके. या so this is better. so ये हो गया A. so अभी इसमें भी same यह है कि ये भी straight character है. okay one minute एक अच्छा जाने देता हूँ. या सो दिस इज ऑल्सो अ स्ट्रेट कैरेक्टर. ओके और ये इसमें भी जैसे कि ऊ में था कि स्पेस था वो स्पेस एडिक्वेट होना चाहिए. ओके सो डोंट मेक योर ए लाइक दिस. दिस इज गलत. फिर दूसरा ये है कि जैसे कि मैंने लास्ट टाइम एक गलत मिस्टेक किया था वो है कि मैंने ऊपर का स्ट्रोक बहुत ही कुछ बड़ा कर जाता है ऐसे. ओके सो देख ऊपर का मतलब ये वाला स्ट्रोक था. सेकंड स्ट्रोक का स्टार्टिंग पार्ट है वो बहुत बड़ा कर दिया था. ओके सो इट्स नॉट दैट बिग. छोटा सा है वो. देखो ये कितना बड़ा है. फर्स्ट स्ट्रोक छोटा हो रहा है और सेकेंड स्ट्रोक बहुत बड़ा हो रहा है तो वैसा नहीं होना चाहिए. ओके सो दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. एक्चुअली इट्स नॉट दैट रॉन्ग बट इट्स नॉट परफेक्ट. फिर और एक है कि कभी कभी ये स्टॉप है करेक्ट पर वो कभी कभी लोग स्टॉप नहीं करते वो ब्रश अप कर देते ऐसे. ओके सो ये गलत है. वो ब्रश अप नहीं वो स्टॉप है. ओके सो डोंट ट्राई टू मेक योर लेटर मोर फैंसी. जैसा है वैसे ही लिखो. ओके सो ये हो गया ए. मैं आपको वापस एक बार अच्छे से बना के दिखाता हूँ. So the first stroke, stop. Second stroke, ऊपर जाओ फिर नीचे जाओ फिर वापस ऊपर जाओ फिर नीचे जाओ और stop. Okay, so this is A.
1 minute. This is A. Wakarimashita ka? Wakarimashita ka? Wakarimashita. Okay. फिर ये हो गया ए. देन द नेक्स्ट लेटर इज ओ. सो ओ भी ओ जरा जरा मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट है. ओके सो द फर्स्ट रो 1 मिनट आई विल मेक द स्क्रीन बिगर. या द फर्स्ट स्ट्रोक इज स्टॉप. द सेकंड स्ट्रोक इज रिलीज एंड थर्ड इज आल्सो स्टॉप. ओके सो एक बार वापस देख लो. फर्स्ट है स्टॉप, सेकंड है रिलीज, थर्ड है स्टॉप. सो विल मेक द लेटर नाउ. या सो ये है स्टॉप, नीचे सेकंड स्ट्रोक, एंड लाइक दिस. Stop, release, stop. Okay. So once again, stop, first stroke, then second stroke, zara sa aisa, fir release, aur fir stop. Okay. So abhi ye hai na, dekho. This the third character should be in this lines. Okay, so ये इसके अंदर रहना चाहिए. और ये character आप देखे जाओ देखा देखोगे तो फिर ये इसका center somewhat यहाँ पर. Okay, so the center is not that. लाइन ये वाला लाइन सेंटर नहीं है. द सेकेंड स्ट्रोक इज नॉट द सेंटर. सो फिर आप गलत लिखोगे. 1 मिनट आई विल शो यू द रॉन्ग बेस कि ऐसा नहीं लिखना आपको. वेट अ सेकेंड छोटो मत को द सेंट. या सो दिस इज ओ. सो फिर गलत वे क्या हो गया जैसे कि मैंने पहले बोला था कि कोई अगर ऐसा लिखा हो तो गलत है. द थर्ड स्ट्रोक इज नॉट इन द राइट प्लेस. और फिर आप देखोगे कि ये वाला स्पेस है ना ये बहुत कम हो गया. ओके सो द लेटर इज अ लिटिल टॉल. इतना स्टाउट नहीं है वो. इट्स स्टाउट बट इट्स नॉट दिस मच स्टाउट. So, वो ध्यान रखने का है. फिर सेंटर में आपको वो लाइन नहीं बने. सॉरी 1 मिनट. उसकी ये ऐसा फिर ये ऐसा गलत है. okay. इधर थर्ड स्ट्रोक भी गलत है. और ये देखो ये सेंटर में आ रहा है. दिस कैरेक्टर इज कमिंग इन सेंटर. इट्स नॉट इन सेंटर. इट्स a little bit off center. It's in the left side. Hello, am I audible? Koi gum ki koi maska? Yeah. तो मैं बीच में I guess leave हुआ. मैंने आपको कहाँ तक एक्सप्लेन किया था? ऑफ सेंटर वाला बताया था क्या? ऑफ सेंटर वाला बताया था. टाइप यस और नो इन द चैट बॉक्स. ओ का मैंने कितना एक्सप्लेन किया था? एनीवन? Hello, am I audible?
सो मैं जो आपको पूछ रहा हूँ उसका आंसर दो। ओ का मैंने कहाँ तक एक्सप्लेन किया था? मैंने वो ऑफ सेंटर वाला बताया था क्या? यस और नो? ओके गिव इट, आई विल स्टार्ट विद दैट। नो वन इज आंसरिंग। या सो या अब व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट इज ओ है वो जरा सा ऑफ सेंटर। सी ये है सेंटर, करेक्ट? सो दिस इज द सेंटर। सो ओ इज अ लिटिल बिट ऑफ सेंटर एंड इट्स टूवर्ड्स द लेफ्ट साइड। सो फिर 1 मिनट, यू शुड नॉट मेक योर ओ लाइक दिस। ये हो गया, अगर आपने ये सेंटर में लिया तो वो कुछ ऐसा बनेगा। यू मेक दैट लाइन सेंटर, ऐसा, करेक्ट? सो फिर ये गलत हो रहा है। और आप डिफरेंस देखोगे कि यहाँ देखो ये स्पेस ज्यादा है, ये स्पेस ज्यादा रहना चाहिए और ये स्पेस कम। तो इसमें देखोगे इट्स अप्रोक्सीमेटली इक्वल, सो दैट शुड नॉट बी द केस। सो यू शुड मेक योर ओ का ये वाला स्पेस वो ज्यादा होना चाहिए। यू शुड नॉट मेक योर ओ ऐसे, ये कुछ ज्यादा ही हो गया। यू शुड नॉट मेक इट लाइक दिस, ये कुछ ज्यादा ही हो गया। सो इट शुड लुक लाइक दिस, दिस इज एक्चुअली वेरी गुड। सो आई विल मेक इट वंस अगेन, रिमेंबर द मिस्टेक्स, ओके? क्योंकि ये बेसिक सारी आपको मस्ट है। फिर नीचे, फिर लूप, ओके, आई मेड अ मिस्टेक, सॉरी। यस, सो ये ऐसा हो गया। तभी भी ये इतना अच्छा नहीं लग रहा। 1 मिनट, जो तो माते को दशा है। सेकेंड स्ट्रोक, रिलीज और टॉक। ओके सो दिस इज ओ। सो अब हम लोग ने पांचों वॉवल पढ़ लिए, आ ई ऊ ए ओ। सो आई विल मेक इट ऑल वंस अगेन। इफ यू वांट टू राइट इट देन यू कैन राइट इट। सो फर्स्ट वन, स्टॉप, अ लिटिल बिट कर्व्ड, और फिर इधर से चालू करके रिलीज, के बट इट्स ये अगेन गलत हो जाएगी। कि कर्व, देन ये ऐसे जाके ऐसे रिलीज, ये हो गया आ। फिर ई, ब्रश अप एंड स्टॉप, देन ऊ, स्टॉप एंड ओके, वेट अ मिनट एंड अ क्वेश्चन मार्क विच इज रिलीज। बट अगेन ये भी देखो, यहाँ मेरे ज्यादा स्पेस ने रखा है यहाँ। ओके सो फिर ये भी गलत हो गया। 1 मिनट, यस, ये हो गया ऊ। फिर ए, ये हो गया ए, और फिर ओ, रिलीज एंड स्टॉप। ओके सो दिस इज दिस आर द 5 वॉवल्स स्टार्टिंग के 5 लेटर्स, आ ई ऊ ए ओ, आ ई ऊ ए ओ। ओके दिस आर द 5 लेटर्स। नाउ विल मूव ऑन टू द लास्ट लेटर आज का, वो है उम। ओके उम, अनुस्वार हिंदी में बोलते हैं वो। ओके सो दिस इज एक्चुअली वेरी सिंपल।
और ये एक ही कॉन्सोनेंट है पूरे जापानीज लैंग्वेज में, ये एक ही अकेला कॉन्सोनेंट है, बाकी सब कॉन्सोनेंट प्लस वॉवल है, नहीं तो सिर्फ वॉवल। सो विल स्टार्ट विथ सो इट्स क्वाइट सिंपल। ओके 1 मिनट। सो इट्स क्वाइट सिंपल, सिर्फ ये ऐसा जाना है नीचे, फिर सेकेंड और ये रिलीज। आई शो यू वन, सॉरी मैंने आपको ये दिखाया नहीं था, करेक्ट? क्वाइट सिंपल, ऐसा ही है। ओके फॉर एक ही स्ट्रोक है एंड दैट स्ट्रोक इज रिलीज। इट्स अ लिटिल बिट लाइक एच, कर्स्यू का एच रहता है ना ऐसा, करेक्ट? ऐसा रहता है एच, बट ऐसा नहीं है, उसका बेस बड़ा है, न का बेस बड़ा है थोड़ा। सो इट्स लिटिल बिट लाइक दैट, आई एम टेलिंग यू सो यू कुड इजिली रिमेम्बर, इट्स लाइक दिस। और फिर इसका एक, 1 मिनट, आई मेक इट अगेन, दिस इज मोर करेक्ट। सो इसका एक ये क्या है कि ये है ना, ये देखो ये हाइट है ना, वो अप्रिशिएबली बड़ा रहना चाहिए, मतलब यू शुड नॉट मेक ऐसा, ये गलत है, इधर कुछ हाइट ही नहीं है। ओके इट शुड नॉट बी लाइक दैट, हाइट शुड बी अ लिटिल मोर, ऐसा कुछ। ओके मैंने गलत कर दिया, 1 मिनट। ओके सो अप देन रिलीज। सो देखो यहाँ हाइट अच्छा खासा ऊपर है, ऐसा होना चाहिए। ओके दिस इज सो आई विल मेक इट वंस अगेन। ओके सो दिस दिस ओके दिस इज सो ये हो गया। सो आज के लिए इतने ही कैरेक्टर्स है, सो नाउ वी लर्न सम न्यू वर्ड्स। ओके एंड यू हैव टू राइट दिस वर्ड्स इन द बुक, राइट इट इन द बैक साइड ऑफ योर बुक। ओके सो योमे मशो, ये देखो यहाँ ये लिखा है हिरागाना में, वो है योमे मशो, मतलब लेट्स रीड। ओके 1 मिनट, सो ये हो गया, मतलब स्क्रीन बड़ी हो गई है। सो नाउ टेल मी, फर्स्ट जो मैंने वर्ड लिखा है उसको आप कैसे पढ़ोगे? राइट इट इन द चैट बॉक्स, 1 मिनट। हेलो एम आई ऑडिबल? हेलो या सो द फर्स्ट वन इज आओई, करेक्ट? सो मैंने ये आपको पहले भी बताया है कि आओई का मीनिंग क्या है, विच इज ब्लू। ओके सो अभी इसका सेंटेंस, विल मेक अ सेंटेंस फ्रॉम आओई। ओके सो आओई का सेंटेंस हो सकता है सोरावा आओई दिस, सोरावा आओई दिस। तो अभी हम लोग इसका एक एक करके मीनिंग पढ़ते हैं। ओके सो सोरा इज स्काई, वा इज और आओए इज ब्लू और दिस इज है। सो सोरावा आओई दिस का मीनिंग होता है स्काई इज ब्लू। ओके वेट अ सेकेंड, हेलो या सो पहला हो गया आओई विच इज ब्लू। ओके देन रीड द सेकेंड वन प्लीज, सेकेंड वर्ड उए, करेक्ट? तो उए इज टॉप और अबव, तो इसका सेंटेंस होगा तेबेरुनो उए नी होंगा अरिमस, तेबेरुनो उए नी होंगा अरिमस। तो तेबुरु मतलब टेबल, तेबुरुनो मतलब टेबल के, उए मतलब ऊपर, होन मतलब बुक,
अरिमास मतलब है कि, और ये नो नी गा ये सब मैं यूज कर रहा हूँ वो पार्टिकल्स है. ओके सो यू विल लर्न पार्टिकल्स लेटर. सो अभी तेबेरुनु उवेनी होनगा अरिमास, उसका मीनिंग होता है टेबल के ऊपर बुक है. तेबुरुनु उवेनी होनगा अरिमास. देन टेल मी व्हाट द थर्ड वर्ड इज. ये करेक्ट. सो ये मतलब हाउस. तो अगर आपको बोलना है कि आपका घर बहुत बड़ा है तो आप बोलोगे 1 मिनट. हेलो, एम आई ऑडिबल? आई गेस माई नेटवर्क इज फ्लक्चुएटिंग अ लिटिल बिट. हाई. ओके या सो वी वर डूइंग वर्ड्स करेक्ट. या सो ये तो आपको अगर बोलना है कि आपका घर बड़ा है तो आप बोलोगे वाताशी नो ये वा ओकी दिस. वाताशी नो ये वा ओकी दिस. ओके सो अभी इसका हम लोग ये करते हैं. आपको सेंटेंसेस सुनाई दे रहा है करेक्ट? मैं जो सेंटेंसेस बोल रहा हूँ वो सुनाई दे रहा है ना? हेलो या सो वाताशी नो मतलब मेरा, ये मतलब हाउस, ओके मतलब बड़ा और दिस मतलब है. सो वाताशी नो ये वा ओकी दिस मतलब मेरा घर बड़ा है. वा करिए मस्तका. वा करिए मस्ता. ओके सो द लास्ट सॉरी लास्ट नहीं सेकेंड लास्ट वर्ड इज ईए. ईए मतलब नो. और यस मतलब किसको पता है? यस मतलब क्या? हाई. करेक्ट. सो हाई एंड ईए आर अपोजिट. सो वो एक्चुअली देखो अभी आपको कंफ्यूज होगा कि ये ईए और ईए. सो ये है वो है ई ए एंड द सेकेंड वन इज ई ए. सो ई ए इज नो एंड ई ए इज हाउस. सो अभी ई ए के ऊपर सेंटेंस आपको अगर आपको बोलना है कि अगर आप ये डायलॉग है ओके जैसे कि आना तो नो होन दिस का ई ए वाताशी नो जा आरी मसेन. आना तो नो होन दिस का ई ए वाताशी नो जा आरी मसेन. सो आना तानो हुन दिस का मतलब इज इट योर बुक. आना तानो मतलब योर, हुन मतलब बुक, दिस मतलब है और का मतलब क्या. सो आपका बुक है क्या? सो नहीं मेरा बुक नहीं है. ये वाताशी नो जा अरिमासेन. वाताशी नो मतलब मेरा, जा अरिमासेन मतलब नहीं है और ये मतलब नहीं. ओके सो नहीं मेरा नहीं है. नो दिस इज नॉट माई बुक. ओके सो द लास्ट लेटर इज सॉरी द लास्ट वर्ड इज व्हाट. व्हाट इज द लास्ट वर्ड? ए. ए मीन्स पिक्चर. सो अगर आपको बोलना है कि दिस पिक्चर इज वेरी ब्यूटिफुल तो आप बोलोगे कोनो एवा किरेई दिस. कोनो एवा किरेई दिस. सो कोनो मतलब दिस, ए मतलब पिक्चर और फिर किरे मतलब ब्यूटीफुल, दिस मतलब है. सो दिस पिक्चर इज ब्यूटीफुल. कोनो एवा किरे दिस. सो ये हो गए 5 वर्ड्स. आउवी उवे सॉरी उवे नहीं उवे फिर ईए फिर ईए फिर ए. आउवी उवे ईए E A A. Okay. So now can anyone volunteer? किसको ये पढ़ना रहेगा? So if they want to read, then type yes in the chat box. Anyone who is interested in reading all the words, please type yes in the chat box. Anyone? अगर कोई भी इंटरेस्टेड नहीं रहेगा तो मैं चूज करूंगा. So I think I'll choose.
1 minute. Yeah, so no answers. Yeah. Veda, can you unmute yourself? Veda. Yes. Yes, so please read this words from starting. Okay. Yes, it's idhar hi diya hai, to padho. Yes. Ah, oh, is it right? Okay. Can you mute yourself now? Yes. Yeah. Aditi, can you unmute yourself? Yeah. Read the letters. Blue means AO. Top or above means UE, house means I, no means I, picture means E. देखो pronunciation पूछ रहा हूँ मैं, जैसे कि ये blue है तो इसका होगा A O E. This is A, correct? A. Then the second is O and the third is E. A O E. Okay, so you should read like that. जैसे कि उए का उ फिर ए, उए, फिर ईए का ई है फिर ए है, ईए, फिर ईए का ई है फिर वापस ई है और फिर वापस ए है, सो ईए, दो दो ही है इसलिए वो प्रोलॉन्ग होता है बस, ईए और फिर ए, करेक्ट. सो दीपिका, कैन यू अनम्यूट योरसेल्फ? सर, या रीड द लेटर्स. Blue aoi, top or above ue, house ie, no ee, picture a. Correct, right. So देखो आपने करेक्ट पढ़ा, aoi, ue, ee, सिर्फ ये ee नहीं है, ee, okay, ee, okay, but the rest was perfect और last वाला a, correct. So ये हो गया आज का लेक्चर, करेक्ट. सो अरिगातो गोसाइमास, सायोनारा, यू मे लीव नाउ. अरिगातो गोसाइमास, सायोनारा.